क्या आपको भी ये डर हमेशा रहता है कि ऊपर चल रहा सीलिंग फैन अचानक से अगर नीचे गिर जाए तो क्या हो सकता है? उससे पहले वीडियो को सिर्फ एक लाइक कर दो। देखो ये सिंपल सी बात है कि हम अगर सोने जाते हैं और हमारे पास सोचने के लिए कुछ नहीं होता है, तब हम ऊपर लटके फैन को देखने लगते हैं और हमारे मन में ये ख्याल आता है कि अगर ये फैन नीचे गिर जाए तो क्या हो सकता है। सबसे पहले ये समझो कि एक फैन लगभग 6 से 15 किलो के बीच में होता है और अगर वो फैन 9 फीट से ऊपर लटका हो तो वो 60 से 150 न्यूटन फोर्स से नीचे गिरेगा। अब सोचने की बात ये है कि अगर ये फैन गिरा तो क्या ये हमारी जान ले सकता है? तो देखो एक्सपर्ट का मानना है कि एक ह्यूमन के स्कल को पूरी तरह से ब्रेक करने के लिए लगभग 500 किलो का वजन चाहिए और उसके बाद उसकी खोपड़ी पूरी तरह से टूट जाएगी। तो ऐसे में अगर सीलिंग फैन नीचे गिरा तो आपके माथे को डैमेज जरूर करेगा, जिससे बहुत रेयर केस में जान जा सकती है। बट नॉर्मली आपको इससे डरने की जरूरत नहीं है। वैसे क्या आपको बचपन में सीलिंग फैन के गिरने का डर रहता था या नहीं, कमेंट से बताओ।